दिखाऊंगा एक नया एक्सपेरिमेंट जो मैंने किया है। अगर आपके पास एक कूलर हो और आपको 2 बर्ड हवा चाहिए तो आप ये कर सकते हैं। देख रहे हैं ये मैकेनिज्म, ये देखिए देखिए क्या हवा जा रही है। अगर आपको एक्सपेरिमेंट अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस एक्सपेरिमेंट के बाद मैं यही कहना चाहूँगा, आई डोंट स्टडी IIT बट IIT स्टडी मी। थैंक्स।